बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एनीबडी कैन कुक विद सेवी। आज मैं आपके साथ एक इंस्टेंट रेमेडी लेकर आई हूँ। ये सर्दी और खांसी के लिए बेहतरीन है। आप इसी तरीके से बनाइए तो इंशाल्लाह फ़ौरन आराम मिलेगा। इसके लिए हमने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, 1 इंच सिनेमन स्टिक ली है, 4 लौंग ली हैं और 2 पिंच हल्दी ली है। हम पैन में 1.5 कप पानी ऐड करेंगे। अदरक के टुकड़े को इस तरीके से हम थोड़ा सा कट करके ऐड करेंगे ताकि इसका जूस अच्छे से निकल जाए। सिनेमन स्टिक डालेंगे, लौंग ऐड करेंगे और इसमें हम 2 पिंच टर्मरिक ऐड करेंगे और इसको हमने सिर्फ 5 मिनट तक अच्छे से पकाना है। बस अब आप गैस की फ्लेम को बंद करें और इसको छान लें। ज़बरदस्त सी हमारी रेमेडी बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। जब भी सर्दी होती है तो मैं इसे ट्राई करती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ही फ़र्क मिलता है। तो आप इसी तरीके से बनाएं और इंशाल्लाह आपको भी फ़र्क होगा। इंशाल्लाह मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।